أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين صدق الله العظيم. یہ سورۃ الصافات کی آیت نمبر 88 سے آیت نمبر 93 تک چھ آیتیں آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی گئی. پچھلے دروس میں الاضحیٰ سے پہلے چل رہے تھے, اس میں یہ بات گزری ہے کہ اللہ پاک نے اپنے مختلف اولو العزم اور جلیل الشان پیغمبروں کا تذکرہ فرمایا جنہوں نے اس دنیا میں اللہ پاک کی کامل اور مکمل اطاعت کی, اور جو کامل و مکمل اطاعت کر لے اس کے لیے اللہ پاک کے ہاں بڑے انعامات ہیں. اب ایسے انعامات والی ہستیاں اور ایسے انعامات والے لوگ, ان کا تذکرہ اللہ فرما رہے ہیں تاکہ ہمیں ان کی زندگی اور ان کی باتوں کو سن کر ایک ترغیب ہو جائے, حوصلہ ہو جائے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہوا, اور دوسرے نمبر پہ اللہ پاک نے تذکرہ فرمایا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام. یہ جو آج کی آیات ہیں اس کا تعلق بھی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام. اپنی قوم سے, اپنے والد سے کہتے کہ یہ کیسی نادانی ہے کہ ایک چیز کو پہلے اپنے ہاتھ سے خود بناتے ہو, خود تراشتے ہو, پھر جب وہ بن جاتا ہے تو اس کو سامنے رکھ کر اس کے سامنے جھکتے ہو. جو اپنے بننے میں اور اپنے وجود میں تمہارا محتاج تھا, تمہارے ہاتھوں نے اس کو بنایا, اس کو بنانے کے بعد پھر اب تم اس کے محتاج بن گئے, اس سے مانگ رہے ہو. یہ کتنی کم عقلی ہے, کتنی بڑی نادانی ہے. یہ باتیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم سے کرتے تھے, اور قوم کو بڑی فکر تھی کہ یہ لڑکا آج تو یہ باتیں کرتا ہے, نوجوان ہے, لہٰذا اسی عمر میں اس کو کنٹرول کر لیا جائے. تو ان کے ہاں ایک دستور تھا, ایک ترتیب تھی کہ وہ ہر سال ایک تہوار مناتے تھے جس میں بڑا میلہ لگتا تھا, اور اس میلے کے اندر طرح طرح کی چیزیں ہوتی تھیں, تفریح کی, راحت کی, کرتب بازیاں ہوتی تھیں. تو جیسے ہر قوم کی ایک عادت ہوتی ہے کہ وہ اپنا تہوار اپنے انداز سے مناتے, تو اس قوم کا بھی ایک سالانہ تہوار تھا, میلہ لگتا تھا. اللہ کی شان یہ ہے کہ وہ وقت آیا اور میلہ لگا. اب قوم جا رہی ہے کہ جا کے اپنے تہوار میں شرکت کر لیں, میلے میں شرکت کر لیں, اور ظاہر سی بات ہے کہ وہاں بھی ساری باتیں شرک پرستی کی, اللہ کے غیر کی. تو ان کے دل میں آیا کہ یہ اچھا موقع ہے کہ انسان ماحول کو دیکھ کر بہت کچھ سیکھتا ہے, با
बनता है बिगड़ता है सब चीज़ें होती। तो उन्होंने सोचा कि इस नौजवान को इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपने साथ अपने मेले में इस त्यौहार में ले जाते हैं, वहाँ जाएंगे और उस माहौल को देखेंगे, बुत परस्ती की चीज़ों को देखेंगे तो मुतासिर ज़रूर होंगे। बात समझ रहे हैं दोस्तों? इसलिए कि इंसान को अल्लाह ने तबीयत ऐसी दी है कि ये अपने माहौल से ज़रूर मुतासिर होता है। तो कौम ने कहा मौका अच्छा है, लिहाजा इस नौजवान को साथ ले जाते हैं, ये वहाँ का माहौल देख के कुछ ना कुछ तो मुतासिर होगा, लिहाजा आगे हमारे लिए मेहनत करना आसान हो जाएगा। तो जब कौम इनके पास आई और इनसे कहा कि आप हमारे साथ चलें, हमारा त्यौहार है, मेला लगा है, आप भी चलें, कुछ दिल को राहत होगी और कुछ तफरीह कर लेंगे फिर वापस आ जाएंगे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम तो जानते थे, समझ गए कि ये मुझे उस बुतपरस्ती के माहौल में ले जाना चाहते हैं, उस गंदगी और निजासत में ले जाना चाहते हैं ताकि मैं उन चीज़ों से मुतासिर हो जाऊं। लेकिन अब जाहिर सी बात है कि उस त्यौहार में जाने से भी अपने आप को बचाना है और अपनी जान भी बचानी है, दोनों चीज़ें, इसलिए कि एक अकेला बंदा है, सामने पूरी कौम है। ये तो अक्लमंदी के ख़िलाफ़ है कि इंसान कहे कि नहीं जी मैं सबसे भिड़ जाऊँ एक वक्त में, हिकमत नहीं कहती, अक़ल नहीं कहती, शरीयत का तकाजा ये नहीं। इंसान अपने अकीदे की हिफाजत भी करेगा, अपनी जान की हिफाजत भी करेगा, अल्लाह ने इतनी समझ दी इसको। तो अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनसे जान छुड़ाने के लिए, जान बचाने के लिए क्या अंदाज़ इख्तियार किया, आज की इन आयात में उसका तस्किरा है। इन आयात का तर्जुमा है फ़नज़रा नज़रतन फ़िन्नुजूम, कौम की बात सुनकर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक निगाह भर कर देखा सितारों को। सितारे आसमान में होते हैं ना, तो एक निगाह भर के इसे सितारों को देखा। फ़काला, और फिर कहने लगे इन्नी सकीम, मैं कुछ बीमारी महसूस कर रहा हूँ, मुझे बीमार सा हूँ। फ़तवल्लौ अन्हु मुदबिरीन, ये सुनकर कौम के लोग पीठ फेर के वहाँ से रवाना हो गए। उन्होंने कहा तो बीमार है, छोड़ दिया। फ़राग़ इला आलिहतिहिम, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तो सोच थी, एक जहन में एक मंसूबा था कि ये लोग ज़रा निकलें, जगह खाली मिले तो मैं भी कुछ करूं। तो जब वो चले गए तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम दाखिल हो गए उनके बुतखाने के अंदर जहां इनके अपने बनाए हुए माबूद थे, आलिहतिहिम, उन माबूदों की जगह पे चले गए। फ़काला, और जाके उनसे कहने लगे अला ताकुलून, तुम खाते क्यों नहीं? उन बुतों से कहा ये तुम्हारे सामने अनवाउ अकसाम के खाने रखे हुए, खाते क्यों नहीं? मालकुम ला तंतिकून, तुम्हें क्या हुआ, तुम बोलते क्यों नहीं? ये उनसे एक इजहार नफ़रत था। फराग अलैहिम ज़रबम बिल यमीन, और फिर उनके ऊपर टूट पड़े अपने सीधे हाथ की ज़र्ब लगाते हुए। एक कुल्हाड़ा ले गए और जैसे ही देखा कि लोग चले गए, जाके ये दो बातें की और जाके उन बुतों पर टूट पड़े सीधे हाथ की ज़र्ब लगाते हुए, सारे बुतों की गर्दनें हाथ पैर तोड़ दी, ये हशर कर दिया है। अब ये आयत बड़ी अहम है दोस्तों, अकीदे के एतबार से भी, ईमान के एतबार से भी, और एक मोमिन की ज़िंदगी की हिकमत अमली के एतबार से। सबसे पहली बात तो ये है कि कौम ने जब इनसे कहा कि जी आप चलें, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहाँ देखा? जी सितारों की तरफ, आसमान में देखा।
और सितारों को देख के कहा कि मुझे अपना आप बीमार लग रहा है। अब एक सवाल यहां पर यह है कि सितारों को क्यों देखा? बाज़ हज़रात ने तो एक सादा सा जवाब दिया और जो उर्फ के एतबार से बिल्कुल सही है कि इंसानी मिजाज है कि जब किसी अहम बात का जवाब देना चाहता है तो ये कभी ऊपर देख लेता है, कभी दाएं देख लेता है। जैसे होता है हमसे भी कोई बात पूछ ले तो हम ऐसे गर्दन घुजाते हुए ज़रा ऊपर देख ले, तो वो आदतें इंसानी के मुताबिक ऊपर देखा। कोई ख़ास मकसद नहीं था कि सितारे ही देखने, आसमानी देखना है, लेकिन जैसे एक इंसान कुछ सोच के जवाब देता है तो कहीं ना कहीं देखता है, ऐसा किया। लेकिन यहाँ मुफस्सिरीन ने लिखा कि ये जवाब जवाब तो है लेकिन इतना जानदार नहीं, इसलिए कि कुरान करीम बड़ी जामे किताब है, उसमें ऐसा कोई लफ्ज़ नहीं है कि जो एक आदतन इस्तेमाल हो जाए। हर लफ्ज़ के अंदर एक पैगाम है। और यहाँ अल्लाह पाक ने सराहतन फरमाया फिन नुजूम, उन्होंने एक निगाह भर के डाली सितारों के ऊपर। सितारों का तस्किरा कुरान पाक में अल्लाह ने फरमाया है, कुछ ना कुछ तो है। लिहाजा ज़्यादा मुफस्सिरीन का जवाब ये है और यही अच्छा जवाब है कि ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम का अमल उस कौम की ज़हनी सतह के मुताबिक था। चूँकि इस कौम के अंदर नुजूम परस्ती, सितारा परस्ती आम थी और ये सितारों की चाल को बहुत अहमियत देते थे अपनी ज़िंदगी के मामलात में। जैसे अब भी बाज़ लोग होते हैं जो सितारों को अहमियत देते हैं। हमारे यहाँ बहुत सारे अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग, पढ़ा लिखा तबका, वो अपने लिए स्टार्स मालूम करता है और उस बुनियाद पर अपने ज़िंदगी के मामलात को समझता है और इसको बड़ी अहमियत देता है। ये नौजवान बच्चे बच्चियाँ आपस में पूछते हैं भी है, आपका स्टार क्या है, आपका स्टार क्या है, ऐसा ही पूछते हैं बापा। उस कौम के अंदर सितारा परस्ती का उरूज था और ये लोग कहते थे कि सितारों की जो चाल है इसका इंसान के मामलात पे बड़ा गहरा असर है। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कौम की ज़हनियत को सामने रख कर कि ये तो सितारों से बड़े मुतासिर होते हैं, लिहाजा अब अगर मैं इनसे कहूँ कि जी मैं नहीं जाना चाहता तो ज़बरदस्ती करेंगे, तो लिहाजा इनके मिजाज को आज़माया जाए। तो सितारों में देखा तो लोगों के जहन में आया कि भाई जो बात कहेंगे तो सितारों की चाल देखकर कुछ कहने लगे हैं, लिहाजा बात वज़नी आएगी। तो उनके जहन को उलझा दिया कि मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, ये तो ऐसा कुछ है। बात समझ में बाकी रही ये बात कि आया सितारों से, सितारों की चाल से आया इंसान की ज़िंदगी के कुछ मामला जुड़े हुए हैं या नहीं है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। सही अहादीस में इसकी नफ़ी आई है और हदीस पाक में आप अलैहिस्सलाम ने यहाँ तक फरमाया कि जिसने सितारों की चाल को बुनियाद बनाकर ये फैसला किया कि बारिश हुई नहीं हुई तो ये कुफर का मुर्तकिब हो गया। तो ये सितारा परस्ती और ये नुजूम परस्ती इस उम्मत के अंदर तो नहीं है, इसकी सख्ती से नफी है। इसलिए बड़ी एहतियात करनी चाहिए। हमारे यहाँ बहुत सारे रसाइल जराइद वो इस किस्म के आते हैं कि जिसमें बाकायदा ये सितारों के नाम और ये दिए होते हैं, ये हफ्ता कैसे गुजरेगा, है ना, हफ्ते में इतवार को ये होगा, पीर को ये होगा, मंगल को ये होगा, आपकी किसी से अचानक मुलाकात होगी, आपको खुशी मिलेगी, आपको खुदा ना खास्ता ये होगा। देखिए सब ख़तरनाक बातें, अकायद से मुतजाद बातें, एक बात। दूसरी बात यह है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं बीमार हूँ। अब ये जुमला कैसे कहा? बाज़ हज़रात ने
ये लिखा जैसे हज़रत मुफ्ती शफ़ी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा कि किसी न किसी दर्जे में छोटा मोटा मरज़ या इंसान को होता है। जैसे कहते हैं ना भाई, कराची में शायद ही कोई मुकम्मल सेहतमंद हो, किसी ने हर किसी के सर कमर पैर दर्द तो है लाजमी। तो अब छोटा मोटा मरज़ तो कुछ ना कुछ था, कोई इतने बड़े मरीज़ नहीं थे, लेकिन उस छोटे से मरस की वजह से उनको कहा कि जी मैं बीमार हूं, तो बीमारी तो वो भी है। दूसरा जवाब ये दिया गया कि यहां पर इन्नी सकीम जो है, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी जान छुड़ाने के लिए और बचाने के लिए ये अल्फाज इस्तेमाल किए, और इसको कहते हैं तौरिया, तौरिया, ता वाओ रा या और गोलहा, तौरिया। अब ये बात याद रखें, बड़ी अहम बात है कि तौरिया और झूठ ये बिल्कुल दो अलग अलग चीज़ें। बाज़ ऐसे नाआक़िबत अंदेश लोग भी गुज़रे हैं कि जिन्होंने नऊज़ु बिल्ला इन आयात को लेकर अम्बिया अलैहिमुस्सलाम की तरफ किज़्ब की, झूठ की निस्बत की, नऊज़ु बिल्ला। हालांकि झूठ गुनाह कबीरा है और पैगंबर मासूम है, वहाँ गुनाह का तसव्वुर और शाइबा भी नहीं, लिहाजा इसको कहते हैं तौरिया। तौरिया क्या है? तौरिया कहते हैं कि ऐसी बात कहना जिसके दो पहलू, दो मतलब हो। एक वो मतलब हो जो सामने वाला समझ रहा हो, एक वो मतलब हो जो आपके जहन में हो। जुमला एक है और उसके मतलब कितने हैं? दो मतलब है उसके, और ऐसा होता है दुनिया में। और ख़ुद जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौरिया कौलन भी फरमाया, अमलन भी फरमाया। कौली तौरिया भी है, हिजरत में आप अलैहिस्सलाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु के साथ आ रहे थे ऊँटनी पर, और चूंकि बड़ा ख़तरा था, मुशरिकीन ने मक्का पीछा कर रहे थे, सामने एक शख्स आया और वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु को जानता था। तो उसने इनको सलाम किया, फिर पूछा कि ये साथी कौन है, ये कौन है? तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु ने फरमाया, मिनल मा, मिनल मा, ये पानी वाली जगह से। मक्का और मदीना के रास्ते में एक जगह आती थी, मशहूर थी अरब में, जहाँ पानी का तालाब था। तो उस आदमी के जहन में ये आया कि मिनलमा से मुराद क्या है, कि ये उस इलाके के आदमी हैं, जबकि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु के जहन में यही था कि पानी, हर इंसान की पैदाइश पानी से हुई। जब आगे गए, दूसरा आदमी मिला, उसने कहा कि ये कौन आपके साथ है? तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि हुआ हादिन यहदीन इस सबील, ये मेरा साथी है, रहनुमा है, जो मुझे रास्ता दिखा रहा है। अब अरबों के यहाँ जिस आदमी को सफ़र पे जाना होता और मुतमव्वल मालदार आदमी होता, अपने साथ एक गाइड रखता था, रहनुमा, जो रास्ते की रहनुमाई करे। तो अब इस जुमले के दो मतलब थे, वो आदमी क्या समझा कि भाई रास्ता दिखा रहा है ताकि रास्ता गलत ना हो जाए, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु की मुराद क्या थी कि ये मुझे हिदायत का रास्ता दिखाने वाली शख्सियत है, मेरे हादी हैं ये। इसी तरीके से एक होता है अमली तौरिया। हज़रत काब इब्ने मालिक रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मदनी ज़िंदगी में आप अलैहिस्सलाम जब जिहाद का इरादा फरमाते किसी गज़वे का, तो आप क्या करते, अपने चेहरे मुबारक का रुख और सवारी का रुख इस तरफ कर देते एक जानब। अब जाहिर सी बात है, इंसान जब जाता है गाड़ी का रुख इस तरफ न्यूटाउन मस्जिद की तरफ किया हुआ है, तो हम सब के जहन में होगा कि गाड़ी ने ऐसे जाना है, लेकिन जैसे ही बैठ गए उसने गाड़ी घुमा दी, तो जहन में आया कि भाई ऐसा नहीं था। तो आप अलैहिस्सलाम देखते भी उस तरफ, सवारी भी उस तरफ, लेकिन जैसे ही सहाबा चल पड़ते आप मुखालिफ सिमत में आ जाते। क्यों?
ताकि किसी को मालूम न हो कि हमारे गजवे में जिहाद में जिस दुश्मन की तरफ जा रहे हैं उसमें हमारा रुख क्या है। इसलिए कि बहुत सारे मामलात पहले से जब खुल जाते हैं तो मामलात ख़राब हो जाते हैं दोस्तों। आज के बहुत सारे मसाइल इसीलिए उलमा ने मना लिखा, इंसान जब किसी अहम काम का इरादा करे तो फरमाया अपने महबूब यानि जिस पर 100% इत्मीनान हो कि ये मेरा मुखलिस है उसके अलावा किसी को ना बताएं। आप आजमा के देख लें, आप एक काम शुरू करने लगे हों और सारे असबाब हो और आपने वो बात लीक कर दी या किसी ने आपकी बात लीक कर दी, 100 रुकावटें आएंगे, 100 परेशानी आएंगे। इसलिए समझदार आदमी बात को इख्फा में रखे, अपने करीबी से मशवरा कर लें, जब ऐन वक्त आ जाए फिर उसको इख्तियार कर लें। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नी सकीम, मैं बीमार हूँ। ये तौरिया था, वो समझे कि जिस्मानी बीमार है, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जहन में क्या था कि मैं तुम्हारी शिर्क परस्ती के माहौल से रूहानी तौर पर बीमार हूँ, मुझे इससे एक रूहानी मरज लग जाता है, मैं इसको बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो बहरहाल कौम चली गई, पीछे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने आकर उनके बुतों तोड़ डाला, हाथ पैर सर सब काट डाले। अब जब कौम वापस आई अगले दिन, उन्होंने जब हशर देखा, ये किसने किया, वो इंशाल्लाह कल की आयत। अल्लाह पाक सही अमल की तौफीक नसीब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना। وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمته।